कहानी। मुर्गी पड़ी रंग में। एक बार एक बूढ़े मुर्गे ने एक जवान मुर्गी से व्यवहार कर लिया। इससे पहली बूढ़ी मुर्गी बहुत नाराज हुई और वह रूठकर नीम के पेड़ में एक डाल पर जा बैठी। इतने में पानी बरसने लगा। जिस डाल पर मुर्गी बैठी थी उसके ऊपर एक कौवा का घोंसला था। घोंसले में रंग बिरंगी चिड़िया थी। बारिश के कारण चिड़ियों का रंगीन पानी मुर्गी पर गिरता रहा। इसमें मुर्गी के पंख बढ़िया रंगों से रंग गए। फिर तो बूढ़ी मुर्गी जवान मुर्गी से दिखने लगी, इसलिए वह खुश होती हुई हर हाल में ही नहीं मुर्गी के पास पहुंची। न मुर्गी ने बूढ़ी मुर्गी से पूछा, बहन, तुमने अपने पंख इतने सुंदर कैसे बना लिए? बूढ़ी मुर्गी नाराज तो थी ही, इसलिए उसने कहा, मैं तो रंग-रेज की रंग भरी कुंडियों में एक डुबकी लगाई तो मेरे ये पंख इतने सुंदर बन गए। अगर तुमको भी अपने पंख सुंदर बनाना हो तो तुम रंग की कुंडी में डुबकी लगा आओ। नए मुर्गी और उड़ी रंग-रेज की दुकान के पास रंग की जो कुंडी भरी थी उसमें कूदी और डुबकी मार गई। अपने जवान मुर्गे के पास जाने से बूढ़ी मुर्गी बहुत दुखी हो गई और वह पीपल के पेड़ पर जाकर बैठ गई। पीपल ने पूछा, मुर्गा भैया, आज इतने दुखी होकर क्यों बैठे हो? मुर्गा बोला, मुर्गी बड़ी रंग में, मुर्गा डूब शोक में। पीपल ने कहा, अरे यह तो बड़े ही दुख की बात हुई। इस दुख से दुखी होकर मैं अपने सब पत्ते झाड़ डालता हूँ। यह कहकर पीपल ने अपने सारे पत्ते झाड़ डाले। कुछ देर के बाद उस पीपल के नीचे एक भैंस पहुंचा। भैंस ने कहा, पीपल भैया, आज तुम्हें यह क्या हो गया? कल तो तुम पर बहुत ही बढ़िया पत्तियां लगे थे और आज एक पत्ती क्यों नहीं है? पीपल बोला, बहन, बात कहानी की नहीं है। भैंसा ने कहा, भैया, कुछ कहो तो, आखिर क्या बात है? पीपल बोला, मुर्गी बड़ी रंग में, मुर्गा डूब शोक और पत्ते पीपल झड़े। भैंसा ने कहा, अरे यह तो बड़ी दुख की बात है। इस दुख में मैं अपने सींग तोड़ लूँ। ऐसा कहकर भैंसा ने अपनी सींग तोड़ लिया। बाद में भैंसा अपने पीने के लिए नदी पर पहुंचा। नदी ने पूछा, भैंसा बहन, तुम्हारे सींग कहाँ गए? भैंसा बोला, अरे बहन, क्या कहूँ, बात कहने की नहीं। नदी ने कहा, बहन, कुछ कहो ना, ऐसा क्या बात हो गई? भैंसा बोली, मुर्गा पड़ी रंग में, मुर्गा डूब शोक में, पत्ते पीपल झड़ गए और भैंसा के उखड़े। नदी ने कहा, अरे यह सुनकर मुझे बहुत दुख हो रहा है। अब मैं सूख जाती हूँ। यह कहकर नदी सूख गई
तभी एक कोयल नदी पर पानी पीने के पहुंची। कोयल ने पूछा, नदी बहन, नदी बहन, यह तुम्हें क्या हो गया? कल तो तुम्हारे दोनों किनारों के बीच बढ़िया पानी बह रहा था और आज तो पानी एक बूंद भरा नहीं है। नदी ने कहा, बहन क्या कहूँ, बात कहने की नहीं है, गजब हो गया। कोयल बोली, बहन कुछ तो कहो, ऐसा कौन सा दुख तुम पर टूट पड़ा है? नदी ने कहा, मुर्गा पड़ी रंग में, मुर्गी डूब शोक में, पत्ते पीपल झड़ गए, सींग भैंसा उखड़ गए और नदी गई बेपानी। कोयल बोली, तब तो अब मुझे भी शोक मनाना चाहिए। मेरा ना मन करता है कि मैं रो रो कर अपनी आँख फोड़ लूँ। यह कहकर कोयल इतने जोर से रोने लगी कि उसकी आँख फूट गई। एक आँख की कोयल वह उससे उड़ी और एक बनिए की दुकान पर जा बैठी। बनिए बोले, अरे कोयल बहन, आज तो तेरी एक आँख का क्या हुआ? कोयल ने कहा, सेठ जी यह क्या कहूँ, बात कहने की नहीं है, बात ही बुरा हुआ। बनिया ने कहा, तू कुछ कहे भी, आखिर ऐसा क्या हुआ? कोयल ने कहा, मुर्गी पड़ी रंग में, डूब शोक में, पत्ते पीपल झड़ गए, सींग भैंसा के उखड़ गए, नदी हो गई बेपानी और कोयल हो गया कानी। सुनकर बनिया इतना दुखी और दुख में वह पागल हो गया। इस बीच राजा की रानी की दासी का पति बनिया का दुकान पर कोई चीज खरीदने पहुंचा। बनिया पागल ही सी हालत में बैठा। उसे देखकर दासी के पति ने पूछा, शेर जी आज आप पागल की तरह क्यों हो बैठा है? आपकी तबीयत तो ठीक ना है? बनिया बोला, भैंसा क्या कहूँ, भैया क्या कहूँ, एक बहुत ही बड़ा दुख आ गया। दासी के पति ने कहा, कुछ कहिए तो, ऐसा कौन सा दुख पड़ गया? बनिया बोला, मुर्गी पड़ी रंग में, मुर्गा डूब शोक, पत्ते पीपल के झड़ गए, भैंसा उखड़े, नदी गई बेपानी, कोयल हो गई कानी और सेठ हो गया पागल। सुनकर दासी का पति गहरे सोच में डूब गया और अपने कनपटी पर हाथ रख कर बैठ गया। इतने में दासी वहां आई और दासी ने पूछा, भले आदमी, आज तुम किस सोच में डूब गए हो? दासी का पति बोला, बात कहने जैसी नहीं है, गजब हो गया। दासी ने कहा, कुछ कहो तो सही, बिना कहे पता कैसे चलेगा? दासी का पति बोला, मुर्गी पड़ी रंग में, मुर्गा डूब शोक में, पत्ते पीपल के झड़ गए, सींग भैंसा उखड़ गए, नदी हो गई बेपानी, कोयल हो गई कानी, सेठ जी हुए पागल और दासी का पति हो गया हैरान।